हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप भी इंस्टाग्राम पर कोई भी रील्स देख रहे हैं, अगर आपको इंस्टाग्राम पर रील्स देखते हैं तो आपको उस वीडियो में रील्स में कोई साउंड है, आवाज़ है, नहीं आ रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कीजिएगा। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम को ओपन करना है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। तो इंस्टाग्राम के ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, रील्स वाले सेक्शन में चले आना है और इसके बाद आप कोई भी रील्स वीडियो यहाँ पर देख रहे हैं, अगर आपको उस वीडियो का साउंड नहीं आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कीजिएगा। तो मैं आपको यहाँ पर 2-3 स्टेप बताऊंगा, जिसके बाद आपको ये 100% है जो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। पहले आप कोई भी रील्स वीडियो ओपन करते हैं तो अगर आपको साउंड नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, अपना जो आपका वॉल्यूम बटन है, आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के वॉल्यूम को बढ़ा लेना है, जिससे पता चल जाएगा कहीं आपका मोबाइल का रील्स का जो वीडियो आप देख रहे हैं उसका वॉल्यूम कम तो नहीं था, जिसके कारण से भी आपको आवाज नहीं आती है। दूसरा स्टेप क्या करना है, आपको चेक करना है कि आपके जो रील्स वीडियो आप देख रहे हैं उसमें साउंड या कोई म्यूजिक है कि नहीं। तो अगर आपको वहाँ पर कोई भी म्यूजिक होगा तो आपको यहाँ पर म्यूजिक का आइकन है जो शो हो जाएगा, और जो भी आपको म्यूजिक लगा यहाँ पर शो करेगा। बढ़ाते हैं तो वहाँ पर लिख देता है नो साउंड करके, आपको पहले ही लिख देगा कि उस रील्स में कोई भी साउंड नहीं है। आपने चेक कर लिए फिर भी आपको यहाँ पर साउंड नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ से बैक आना है, और बैक आने के बाद आपको अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, और ओपन होने के बाद आपको नीचे सर्च पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम लिख के सर्च कर लेना है। और सर्च करने के बाद अगर आपके इंस्टाग्राम पर कोई भी अपडेट आया हुआ है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपडेट है जो कर लेना है। तो यहाँ पर आपको अपडेट हो जाने के बाद ओपन का ऑप्शन है जो शो हो जाएगा, तो आपको यहाँ से बैक आना है। तो बैक आ जाने के बाद आपको अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम को प्रेस करके रखना है और आपको यहाँ पर ऐप इन्फो पे क्लिक कर देना है, और ऐप इन्फो के ओपन होने के बाद आपको स्टोरेज पे क्लिक करना होगा, और यहाँ पे आपको जो क्लियर कैचे है तो आपको कैचे क्लियर कर देना है। और इसके बाद आपको फिर से यहाँ से बैक आना है और एक बार आपको यहाँ पर फोर्स स्टॉप है, इस पर क्लिक कर देना है। तो ये सारे सेटिंग करने के बाद आपको फिर से यहाँ से बैक आना है और आपको अपने मोबाइल में फिर से इंस्टाग्राम को ओपन करना है, और इसके बाद आप फिर से कोई रील्स है जो ओपन कर लीजिएगा। तो इसके बाद आपको पहले जो वहाँ पर साउंड का प्रॉब्लम आ रहा था कि आवाज़ नहीं आ रहा था आपके इंस्टाग्राम के रील्स में, ये प्रॉब्लम है जो आपको यहाँ पर 100% सॉल्व हो जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।